Hello students, in the last lecture I have started the new chapter that is the life processes, okay? And in that lecture we have discussed about what actually is the life process or what actually are the life processes. So basically it involves those processes which are essential to maintain the life of a living organism on the earth. And these life processes are mainly of four types: nutrition, respiration, transportation and excretion, right? So today I am going to start with the first life process, that is nutrition. Nutrition, okay, what is nutrition? आप क्या समझते हो न्यूट्रिशन से? आप क्या समझते हो? न्यूट्रिशन इज बेसिकली अ प्रोसेस, ओके, बाय विच एनी ऑर्गेनिज्म इट टेक्स अप द न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द एटमॉस्फेयर. नाउ व्हाट आर दोज न्यूट्रिएंट्स? जो न्यूट्रिएंट्स मे बी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, फैट्स, मिनरल्स, वाटर, ओके. सो दीज ऑल आर द न्यूट्रिएंट्स. तो क्या होगा, ऑर्गेनिज्म दे टेक up the nutrients from the atmosphere and then they utilize these all the nutrients to perform their various metabolic activities, right? So nutrition ka process sirf uptake of nutrients nahi hai. Nutrition ka process sirf nutrients ko lena, sirf kisi cheez ko khana nahi hai, hai na? Body mein sirf nutrients lena nahi hai, usko lene ke baad uska utilization karna hai. Kaise uska utilization body karega? To get energy as well as to perform various metabolic activity. हर metabolic activity के लिए energy की जरूरत होती है, तो ये हमें कहाँ से मिलेगा? Nutrients से मिलेगा. और कई तरह के nutrients होते हैं, जो bodybuilding nutrients होते हैं, कुछ energy providing nutrients होते हैं. तो so this is the process. Nutrition में क्या होगा, organism will take the nutrient and utilize it for the body functions, to perform the various body functions. So let's write down the definition of nutrition. What is basically nutrition? ठीक है, तो nutrition it is a process of uptake of nutrients, न्यूट्रिएंट्स में क्या क्या हो सकते हैं? न्यूट्रिएंट्स में भी कार्बोहाइड्रेट, सी फॉर कार्बोहाइड्रेट, प्लीज राइट द फुल फॉर्म, कार्बोहाइड्रेट. न्यूट्रिएंट्स में भी फैट्स, एफ फॉर फैट्स. न्यूट्रिएंट्स में भी प्रोटीन्स, पी फॉर प्रोटीन्स. में भी मिनरल्स, में भी विटामिन्स. ठीक है, मैं यहां सब शॉर्ट फॉर्म लिख रही हूं, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन्स, मिनरल्स, विटामिन्स और वॉटर. ठीक है, अपटेक ऑफ न्यूट्रिएंट्स बाय एन ऑर्गेनिज्म एज वेल एज द यूटिलाइजेशन ऑफ दीज न्यूट्रिएंट्स, these nutrients by the organism. Now what are the nutrients? अभी nutrients क्या होते हैं? तो these are the substances which an organism obtains from the surrounding and uses it as a source of energy. For the biosynthesis of body constituents like tissues or organs. ठीक है, तो nutrients क्या होते हैं? Nutrients are the substances which an organism absorb from the atmosphere, right? Which an organism obtain from the organism. So let's write down the definition of nutrients. What is nutrients? What are nutrients? So nutrients are the substances which an organism obtains from the
surrounding medium. Often from the surrounding and uses it as a source of energy, uses it as source of energy or for the biosynthesis of body constituents, various body constituents. Body constituents mein kya hote hain? Tissues, organs, hai na? To various, to form the various body constituents to provide energy for performing various metabolic activities or to provide energy for various metabolic activities. अब ये डेफिनेशन बहुत बड़ा हो गया, ठीक है ना? आप सोचेंगे इसको कैसे हम याद करेंगे इतना बड़ा डेफिनेशन, चार लाइनों का, राइट? तो आप एक एक लाइन को समझते हैं पहले. न्यूट्रिएंट्स क्या होता है? न्यूट्रिएंट्स वो सब्सटेंस होते हैं जिनको कि ऑर्गेनिज्म जो है बाहर अपने सराउंडिंग, मतलब अपने बाहर से ऑब्टेन करता है. बाहर से किस फॉर्म में ऑब्टेन करेगा? फूड के फॉर्म में ऑब्टेन करेगा, ठीक है? फ्रूट्स हो गए, सीरियल्स हो गए, पल्सेस हो गए, राइट? तो न्यूट्रिएंट्स जो है ऑर्गेनिज्म बाहर से ऑब्टेन कर रहा है. अब किस लिए ऑब्टेन कर रहा है? न्यूट्रिएंट्स के बहुत सारे फंक्शन होते हैं. क्या क्या करता है? एक तो एनर्जी प्रोवाइड करता है, तो इट इज अ सोर्स ऑफ एनर्जी. तो ऑर्गेनिज्म न्यूट्रिएंट को किस तरीके से ले रहा है? या तो सोर्स ऑफ एनर्जी के फॉर्म में ले रहा है टू गेट द एनर्जी, या फिर हमारी बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट बनाने में, टिश्यू ऑर्गेन में कहीं पे क्या होता है, हमारी बॉडी तो बन जाती है लेकिन क्या होता है, कुछ प्रोसेस डैमेजेस वगैरह होते रहते हैं, तो उसकी रिपेयरिंग होनी होती है. तो वो कहाँ से होगी? सब न्यूट्रिएंट से ही होगा. तो न्यूट्रिएंट एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी ऑर्गेनिज्म लेता है, या फिर बायोसिंथेसिस ऑफ बॉडी कंस्टिट्यूएंट, टिश्यू या ऑर्गेन की बायोसिंथेसिस करने के लिए, और द फॉर्मेशन, बायोसिंथेसिस मतलब उनके फॉर्मेशन के लिए लेता है, ठीक है? और दूसरा और क्या करता है? जो हमारे सेल में, हमारे शरीर में, हर एक सेल में मेटाबॉलिक एक्टिविटी चलती रहती है, ठीक है? हमारा एक एक सेल बॉडी का जो है मेटाबॉलिक एक्टिविटी परफॉर्म करता है, तो उसके लिए क्या होता है? एनर्जी की चाहिए, एनर्जी की जरूरत होती है. एनर्जी कहां से मिलेगा हमें? न्यूट्रिएंट से मिलेगा, राइट? तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि न्यूट्रिएंट्स आर द सब्सटेंसेस विच आर यूज्ड बाय एन ऑर्गेनिज्म एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी और फॉर द बायोसिंथेसिस ऑफ देयर बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट और टू प्रोवाइड एनर्जी फॉर परफॉर्मिंग वेरियस मेटाबॉलिक एक्टिविटीज ऑफ द सेल, ठीक है? नाउ ये जो न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन इज मेनली, इट इज ऑफ टू टाइप्स, ठीक है? न्यूट्रिशन जो है मेनली ये दो तरीके का होता है. लेट्स सी न्यूट्रिशन, दिस प्रोसेस इज मेनली ऑफ टू टाइप्स. ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन एंड हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, ठीक है? ऑटो मीन्स सेल्फ, ट्रॉफिक मीन्स फूड. ऑटो का मतलब क्या हुआ? सेल्फ. एंड ट्रॉफिक का मतलब क्या होता है? फूड. तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या होता है कि ये न्यूट्रिशन जिन भी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होंगे वो क्या होंगे? दे आर कैपेबल ऑफ फॉर्मिंग देयर ओन फूड. ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन मीन्स ऑर्गेनिजम्स आर कैपेबल ऑफ फॉर्मिंग देयर ओन फूड. न्यूट्रिशन के बेसिस पे ऑर्गेनिज्म दो तरीके के होंगे, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन ऑर्गेनिज्म एंड हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म. तो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं? दे आर कैपेबल ऑफ फॉर्मिंग देयर ओन फूड. इसमें क्या होता है? जनरली ऑर्गेनिज्म क्या करेंगे,
they take the inorganic substances from the atmosphere, means they take the carbon dioxide, they take water from the atmosphere, and then with the help of sunlight and chlorophyll they synthesize organic substances, organic molecules, that is the carbohydrate. And the carbohydrate hi jo hai main material hai jo ki hum main substance hai which we utilize, right? So which is synthesized by the autotrophic organisms, right? To isme autotrophic organisms kya karte hain, they takes the inorganic substances from the atmosphere, carbon dioxide and water, and in the presence of sunlight, SL for sunlight, and chlorophyll, CHL stands for chlorophyll, they prepare organic food, that is carbohydrate, right? और इस प्रोसेस में क्या होता है, दे ऑल्सो रिलीजेज ऑक्सीजन भी निकालते हैं, है ना? तो ये जो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहाँ पर प्रेजेंट होगा, हर ऐसा ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होगा जहां पे कि क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा. ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन परफॉर्म करने के लिए क्लोरोफिल का होना बहुत जरूरी है, मस्ट है. अगर क्लोरोफिल नहीं है तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होना नामुमकिन है, नहीं होगा, ठीक है? तो क्लोरोफिल कहां होता है? क्लोरोफिल इज प्रेजेंट इन ऑल द ग्रीन प्लांट्स, सम लोअर बैक्टीरिया, सम साइनोबैक्टीरिया आर ऑल्सो देयर, सम बैक्टीरिया आर ऑल्सो देयर वेयर द पिगमेंट्स आर प्रेजेंट, क्लोरोफिल्स आर प्रेजेंट. सो लेट्स सी द एग्जाम्पल वेयर द क्लोरोफिल्स आर प्रेजेंट एंड वेयर यू कैन सी द ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन. इट इज फाउंड इन ऑल द प्लांट्स, green plants, you can say plants, it right, rather you write plants, kyunki sare plants mein photosynthesis hoti hai. Plants, few bacteria are there where autotrophic mode of nutrition is present. Heterotrophic mode of nutrition kya hota hai? Hetero means other or different, trophic means food. तो heterotrophic mode of nutrition में क्या होता है, organisms they are not capable of forming their own food, they are not capable of forming their own food, so they take their food from the other organisms, they depend on the other organisms for their food requirement, right? So heterotrophic organisms are those organisms which are not capable of forming their food. अब क्या सोचते हैं, what about us human beings, are we capable of forming our food? I'm not talking about cooking chawal and dal, making rotis. रोटी बनाना, चावल दाल बनाना, दिस इज नॉट अ फूड फॉर्मेशन. ये रोटी चावल दाल आया कहां से? इसको हमने ग्रो किया, मतलब हमने अपनी बॉडी से बनाया क्या? नहीं, वी आर गेटिंग ऑल दीज फ्रॉम द प्लांट्स. सो हाउ कैन वी से दैट वी आर ऑटोट्रॉफिक और वी आर मेकिंग फूड? नो, वी आर एक्चुअली नॉट द एक्चुअल सोर्स ऑफ दीज फूड्स. We are cooking those foods. We are cooking those materials. Which we get from the plants. So we are human beings are the autotrophic organism. So let's write down the example of heterotrophic organism. All animals. Animals में हम भी आ गए. Human beings are the animals. You know ना. Humans are also the animals, the most intelligent human, the most conscious, self-conscious animal is the human. All animals, fungi, so these all are the example of bacteria. Most of the bacteria, mostly bacteria are heterotrophic, ठीक है? Mostly bacteria क्या होते हैं? Heterotrophic होते हैं. Only few bacteria are autotrophic. Now this autotrophic mode of nutrition, it is again of two type. ये जो autotrophic mode of nutrition है,
ये फिर दो तरीके का होता है, इट इज फोटो ऑटोट्रॉफिक, इट इज अगेन ऑफ टू टाइप्स, फोटो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन एंड कीमो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। ठीक है, फोटो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन एंड कीमो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। फोटो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन फिर कीमो ऑटोट्रॉफिक, दोनों ऑटोट्रॉफिक टाइप है, तो इसमें डिफरेंस क्या है? नाम से समझ में आ रहा है, फोटो मीन्स लाइट। तो इस तरीके के न्यूट्रिशन में क्या होता है, लाइट एनर्जी इज रिक्वायर्ड फॉर द सिंथेसिस ऑफ फूड, राइट। कीमो ऑटोट्रॉफिक में क्या होगा, दे रिक्वायर केमिकल एनर्जी फॉर द सिंथेसिस ऑफ फूड, राइट। सो राइट डाउन, रिक्वायर लाइट एनर्जी फॉर फूड सिंथेसिस, राइट। एंड कीमो ऑटोट्रॉफिक क्या होते हैं, दे रिक्वायर केमिकल एनर्जी फॉर फूड सिंथेसिस। लाइट एनर्जी फोटो ऑटोट्रॉफिक का एग्जाम्पल हम लोग लिख लेते हैं, एग्जाम्पल ऑल ग्रीन प्लांट्स साइनोबैक्टीरिया, और यू कैन राइट ऑन ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है। सो दीज आर पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, दे आर ऑल्सो फोटोट्रॉफिक, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, ये जो है यू बैक्टीरिया, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया आर टाइप ऑफ, इट इज अ टाइप ऑफ यू बैक्टीरिया, ठीक है। पर्पल सल्फर बैक्टीरिया इट इज अ टाइप ऑफ यू बैक्टीरिया। कीमो ऑटोट्रॉफिक में आप एग्जाम्पल लिखो नाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया, आयरन बैक्टीरिया, सल्फर बैक्टीरिया, हाइड्रोजन बैक्टीरिया, हायर क्लासेस में हम इसको डिस्कस डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। नाउ जो ये हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में मैंने बताया कि आपने ये नाम लिख लिए होंगे, एग्जांपल्स लिख लिए होंगे बैक्टीरियाज के, है ना, एग्जांपल लिख लिए। अब हम हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखेंगे, इसमें मैंने बताया कि दे कैन नॉट सिंथेसाइज देयर ओन फूड, दे डिपेंड्स ऑन द अदर ऑर्गेनिजम्स फॉर द सिंथेसिस ऑफ फूड। तो हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म को कई टाइप में डिवाइड किया जा सकता है अलग अलग बेसिस पे। अब नाउ ऑन द बेसिस ऑफ द नेचर ऑफ फूड देयर आर ऑफ सेवन टाइप्स हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स, ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ फूड, ठीक है, ध्यान देना आप हम किस टाइप पे इसको क्लासीफाई कर रहे हैं, ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ फूड, वी आर क्लासीफाइंग देम ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ फूड, ध्यान देना। तो दे आर ऑफ सेवन टाइप्स, सेवन टाइप्स के होते हैं, फर्स्ट आर हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स क्या होते हैं, विच फीड्स ऑन द प्लांट्स, हर्बीवोर्स आर द ऑर्गेनिजम्स विच फीड्स अपॉन द प्लांट्स, फीड्स अपॉन प्लांट्स। तो इनका एग्जाम्पल क्या हो गया, प्लांट्स को कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं, काऊ, गोट, काऊ हो गई, गोट हो गया, दे आर द हर्बीवोर्स। नेक्स्ट कार्निवोर्स, नेक्स्ट आर
carnivores. Carnivores are the organisms which feed upon the flesh of animals. Feed upon flesh of animals. Example, lion hai, tiger hai, hai na? Leopard hai, lion, tiger, leopard, panther, jackals, they all are carnivores. Then omnivores, third type is omnivores. Omnivores are those organisms which feed upon both plants and the flesh of animals. Feed upon plants and flesh of animals. ठीक है, इसका एग्जाम्पल में एक तो हम हो गए ह्यूमन बींग्स हो गए, डॉग है, कैट है. सो एग्जाम्पल लिखो ह्यूमन्स. ह्यूमन्स आर कार्निवोर्स. ह्यूमन्स, डॉग्स, राइट, ह्यूमन्स एंड डॉग्स. नेक्स्ट इज डेट्राइटिवोर्स. Detritivores organisms are those organisms which feeds upon detrites or the dead organism. They feed upon detrites or dead organism. Example, डेट्राइटिवोर का एग्जाम्पल एक बहुत अच्छा है अर्थवर्म. अर्थवर्म किस फाइलम को बिलोंग करता है बच्चों? बिलोंग्स टू द फाइलम एनेलिडा. डेट्राइटिवोर्स, आफ्टर डेट्राइटिवोर्स द नेक्स्ट इज सांग्विवोर्स. Sanguivorous animals are those animals which feed on the blood of the animal. ठीक है, for example leech है, they feed on blood. ये blood पे feed करते हैं. Example leech, female mosquito. ठीक है, लीच एंड फीमेल मॉस्किटो. नेक्स्ट इज फ्रुगिवोरस. फ्रुगिवोरस ऑर्गेनिजम्स आर दोज ऑर्गेनिजम्स विच फीड अपॉन फ्रूट्स. बहुत सारे हैं, आपको पता होगा कौन कौन से हो सकते हैं. पैरट है, मंकी है. एग्जाम्पल पैरट, monkey, right? And the last is insectivores. Insectivorous plants, insectivorous plants are the insectivorous animals are the animals which feed upon the insects, right? Upon insects. Example बैट्स हो गए, लीजर्ड्स हैं, एंड स्पाइनी आंट ईटर. स्पाइनी आंट ईटर, सो दीज आर द टाइप्स ऑफ द हेटरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म ऑन द बेसिस ऑफ द नेचर ऑफ फूड. Just I have discussed heterotrophic mode of nutrition in 7 categories depending on the nature of food. Now heterotrophic mode of nutrition are again of 4 types on the basis of the mode of feeding. ठीक है, तो mode of feeding के basis पे
हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन जो है वो दो तरीके का होता है, चार तरीके का होता है सॉरी, हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑन द बेसिस ऑफ मोड ऑफ फीडिंग, दे आर ऑफ फोर टाइप्स, दे आर ऑफ फोर टाइप्स. Let's see all those four types, right? First is holozoic nutrition, right? Second is septotrophic, third is parasitic mode of nutrition, and the fourth one is symbiotic. Symbiotic mode of nutrition. ठीक है, तो first I will deal with the holozoic mode of nutrition. Holozoic mode of nutrition is it. What does it mean? It means the feeding on solid food. Holozoic nutrition में क्या होता है? The organism it ingests the solid food, right? So what is the meaning of holozoic nutrition? Feeding, इसकी meaning क्या होती है? What is the holozoic means? Feeding on solid food. मैंने बताया इसमें क्या होगा? Solid food is ingested by the organism. ठीक है? So large organic molecules is taken up by the organism and it is broken down into the simpler substances. ठीक है, इसमें क्या होगा? लार्ज एंड कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस आर इंजेस्टेड बाय द ऑर्गेनिज्म एंड इट इज देन broken down into simpler substances. Simpler substances कैसे होंगे? Such simpler substances which are absorbed in the cell and then utilized by the cell to perform its metabolic activities, right? Simpler substances इस form में होंगे कि उस form में जो है cell उन न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर लेगी, सिंपलर सब्सटेंसेस को एब्जॉर्ब कर लेगी और देन इट इज यूटिलाइज्ड बाय द सेल टू परफॉर्म इट्स मेटाबॉलिक फंक्शंस. ठीक है, तो ये जो ब्रेकेज होता है, ये ब्रोकिंग डाउन होता है लार्ज कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस का सिंपलर सब्सटेंसेस में. दिस इज परफॉर्म बाय द डाइजेस्टिव एंजाइम्स इसको क्या करेगा? कैटेलाइज करेगा और कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को इट विल ब्रेक डाउन इनटू द सिंपलर सब्सटेंसेस एंड देन दीज सिंपलर सब्सटेंसेस दे आर अब्सॉर्ब्ड बाय द सेल्स एंड देन सेल विल यूटिलाइज देम टू perform various metabolic functions. ठीक है, अब जो भी substances हैं, जो भी food जिसका digestion हुआ, सारा जो है वो food it is not absorbed and utilized by the ऑर्गेनिज्म, सम रिमेन्स अनडाइजेस्टेड एंड अनअब्सॉर्ब्ड. तो अगर वो अनडाइजेस्टेड है और अनअब्सॉर्ब्ड है तो क्या करेंगे? अगर वो बॉडी में पड़े रहेंगे तो इट विल क्रिएट प्रॉब्लम टू द बॉडी, इट विल कॉज हार्म टू द बॉडी ऑफ द ऑर्गेनिज्म. तो इट हैज टू बी एक्सक्रीटेड आउट, इट हैज टू बी एक्सपेल्ड आउट फ्रॉम द बॉडी, इट हैज टू बी थ्रो आउट फ्रॉम द बॉडी. ठीक है, तो क्या होगा? जो अनअब्सॉर्ब्ड, जो अनडाइजेस्टेड और एंड अनअब्सॉर्ब्ड
फूड या सब्सटेंसेस पड़े हैं. सब्सटेंसेस आर थ्रो आउट ऑफ द बॉडी, आर थ्रोन आउट ऑफ द बॉडी बॉडी बाय द प्रोसेस इजेशन. ठीक है, इजेशन की प्रोसेस से ये जो अनडाइजेस्टेड और अनअब्सॉर्ब्ड सब्सटेंसेस हैं इनको बॉडी के बाहर थ्रो कर दिया जाता है, फेंक दिया जाता है. तो एग्जांपल लेट अस सी वेयर इज दिस होलोजोइक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन इज फाउंड. इट इज फाउंड इन अमीबा एंड ह्यूमंस. ठीक है, नेक्स्ट इज सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. सेप्रो मने क्या होता है? सेप्रो मीन्स होता है रॉटन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेप्रो? सेप्रो की मतलब होता है रॉटन. तो सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या होता है? सच टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म वेयर सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज फाउंड, दे फीड ऑन डेड एंड डिकेइंग मैटर. ठीक है, तो सच ऑर्गेनिज्म फीड अपॉन डेड एंड डिकेड ऑर्गेनिज्म. राइट, ठीक है, ये क्या करेंगे? दे विल सिक्रीट सम एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम्स ऑन दोज मटीरियल, व्हाटएवर द फूड सब्सटेंसेस वुड बी देयर उस पे. सपोज ये कोई डेड ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, तो सेप्रोफिटिक ऑर्गेनिज्म क्या करेगा? इट विल पोर दिस एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम्स अपॉन दिस डेड ऑर्गेनिज्म. ठीक है, ये एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम करेगा क्या? दिस एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम विल कन्वर्ट कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस ऑफ दिस डेड ऑर्गेनिज्म इनटू द सिंपलर अब्सॉर्बेबल फॉर्म. ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम क्या करेगा? इसके जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस है इसको सिंपल एब्सॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा और उसके बाद सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा. ये सिंपल फॉर्म इसके बाद दिस सिंपल एब्सॉर्बेबल और सॉल्युबल फॉर्म विल बी अब्सॉर्ब बाय द सेप्रोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म. ठीक है, सो सच टाइप ऑफ मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज फाउंड इन फंजाई मेनली एंड बैक्टीरिया. They are also known as decomposers. The organisms where saprotrophic mode of nutrition is found, they are known as decomposers. Next is parasitic mode of nutrition. Parasitic mode of nutrition में जो ये parasites होते हैं, they live on or inside the other organism. ठीक है, they live on or inside द अदर ऑर्गेनिज्म नोन एज होस्ट. जिस ऑर्गेनिज्म की बॉडी पे या उसके अंदर ये पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म रहेंगे उनको हम क्या बोलते हैं? होस्ट बोलते हैं. तो इसमें क्या होगा, जो गेस्ट होंगे, गेस्ट कौन होंगे? पैरासाइट्स होंगे, है ना? गेस्ट कौन होंगे? पैरासाइट्स होंगे. तो दे आर तो बेनिफिटेड, गेस्ट आर बेनिफिटेड. लेकिन जो होस्ट होंगे, होस्ट क्या होते हैं? वो ऑर्गेनिज्म जिसकी बॉडी के ऊपर या बॉडी के अंदर ये पैरासाइट्स प्रेजेंट होते हैं, दे गेट हार्म्ड. ठीक है, इनको नुकसान पहुंचेगा. बिकॉज इन दिस टाइप ऑफ न्यूट्रिशन इट विल डिराइव न्यूट्रिशन फ्रॉम द ऑर्गेनिज्म्स बॉडी. ठीक है, ठीक है, तो दिस मोड ऑफ फीडिंग, जो पैरासिटिक न्यूट्रिशन में जो इनकी मोड ऑफ फीडिंग है, इट डिपेंड्स ऑन द हैबिटेट एंड द मॉडिफिकेशन ऑफ पैरासाइट्स. ठीक है, तो ये जो इनकी मोड ऑफ फीडिंग होती है, मोड ऑफ फीडिंग ऑफ पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म डिपेंड्स ऑन हैबिटेट
एंड मॉडिफिकेशन ऑफ पैरासाइट. ठीक है, लेट्स सी फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ द पैरासिटिक न्यूट्रिशन. एग्जाम्पल आपका हो गया प्लाज्मोडियम, टेपवर्म, प्लाज्मोडियम है, टेपवर्म है. इन केस ऑफ प्लांट्स देयर इज अ प्लांट व्हिच इज नोन एज कस्क्यूटा. इट इज द एग्जाम्पल ऑफ फ्लावरिंग प्लांट. ठीक है, तो ये जब कस्क्यूटा होता है इसमें क्या होता है, इट लैक्स, कस्क्यूटा क्या होगा, इट विल लैक क्लोरोफिल एज वेल एज लीव्स. क्लोरोफिल भी इसमें नहीं होता और लीव्स भी नहीं होती. तो व्हाट डे डू इट कस्क्यूटा, व्हाट डज इट डू, इट सेंड्स आउट इट होस्टोरियम. होस्टोरियम ऑल्सो नोन एज सकिंग रूट. इनसाइड द बॉडी ऑफ द प्लांट. ठीक है, और कहां तक उसको अंदर भेजेगा, टिल द फ्लोएम. इट सेंड्स आउट इट्स होस्टोरियम और सकिंग रूट टू द फ्लोएम ऑफ द प्लांट. फ्लोएम में क्यों भेजता है, फ्लोएम तक क्यों ये सकिंग रूट को सेंड करेगा, क्योंकि फ्लोएम इज द टिश्यू विच इज इन्वॉल्व इन द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द फूड. ठीक है, ट्रांसलोकेशन ऑफ द फूड. तो ये फ्लोएम तक इसको ऑस्टोरियम को भेजेगा एंड डिराइव न्यूट्रिशन फ्रॉम देयर. ठीक है, सो दिस इज द पैरासिटिक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन. लास्ट इज सिम्बियोटिक. सिम्बियोटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज ऑल्सो नोन एज म्यूचुअलिज्म. इसमें क्या होता है, दो ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के साथ म्यूचुअल रिलेशनशिप में रहते हैं एंड द बोथ द ऑर्गेनिजम्स आर बेनिफिटेड. हियर बोथ द ऑर्गेनिजम्स आर बेनिफिटेड. ठीक है, दो ऑर्गेनिज्म हैं जो एक दूसरे के साथ दे विल रिमेन इन म्यूचुअल रिलेशनशिप एंड बोथ द ऑर्गेनिजम्स आर बेनिफिटेड. फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल हम देखते हैं इन केस ऑफ ई कोलाई. एस्चेरिचिया कोलाई एक बैक्टीरिया होता है. ठीक है, ये कोलाई ई कोलाई और ह्यूमंस का एसोसिएशन, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप. ठीक है, इन दिस टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, दिस टाइप ऑफ एसोसिएशन ऑफ ई कोलाई ह्यूमंस ऑल्सो नोन एज सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन. सो इसमें क्या होगा, ई कोलाई विल प्रोड्यूस विटामिन बी इन द इंटेस्टाइन. ई कोलाई क्या करता है, इट प्रोड्यूसेस विटामिन बी 12. ठीक है, तो ह्यूमन की इंटेस्टाइन में विटामिन बी 12 प्रोवाइड करता है ई कोलाई. उसके बदले में क्या होगा, ह्यूमन इसको क्या प्रोवाइड करेगा, तो दिस बी 12 इज यूटिलाइज्ड बाय ह्यूमन. ठीक है, दिस बी 12 इज यूटिलाइज्ड बाय ह्यूमन्स. इन टर्न what are the things which are E. coli are with the E. coli are getting from the humans. So E. coli is getting simpler food from, ठीक है, E. coli is getting simpler food from the humans. E. coli जो है ह्यूमन से क्या कर रहा है, फूड ले रहा है from the human intestine. ठीक है, फ्रॉम क्यों, इंटेस्टाइन में क्या होता है, स्टमक में जो हम डाइजेशन पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि डाइजेशन कहाँ होता है. ह्यूमन्स का डाइजेशन माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है. जैसे ही हम कुछ खाएंगे सलाइवा में वो रैप होगा तो डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है. ठीक है,
तो इंटेस्टाइन तक फूड पहुंचते पहुंचते जो होता है कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल्स जो होते हैं दे आर कन्वर्टेड इनटू सिंपलर फूड मटेरियल और वहां पे इंटेस्टाइन में क्या होता है एब्जॉर्प्शन होना शुरू होता है. तो वहां पे सिंपलर फूड मटेरियल प्रेजेंट रहेंगे विच विल बी एब्जॉर्ब बाय द ईकोलाई. सो दीज आर द फोर टाइप्स ऑफ द हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन बेस्ड अपॉन द मोड ऑफ फीडिंग. नाउ द न्यूट्रिशन इन animals on the basis of the occurrence it can be divided into two categories, nutrition in plant and nutrition in animals. So in the next lecture I will be dealing with the nutrition in plants. Thank you.